यहाँ पे जो ये लगा रहता है, ये बैलेंसिंग बेट लगा रहता है, नहीं तो मैं अभी निकाल के फेंक देने वाला रहा। फैन में दोस्तों आवाज़ आ रहा है, और किस लिए आवाज़ आ रहा है। स्टार्ट करिए सर एक बार, और इंजन एक बार उठा दीजिए। कब से आ रही है सर, कितने दिन से बताएं? 1 महीने से आवाज़ आ रहा है, पहले बताना था सर। हाँ करिए ऐसे चालू। जैसे कि आप देख पा रहे होंगे, फैन बंद करिए, बंद कर दो, ठीक है। फैन में दोस्तों आवाज़ आ रहा है, और किस लिए आवाज़ आ रहा है, कहाँ पे फंस रहा है, क्या दिक्कत है, मैं अभी थोड़ी देर से बताने वाला हूँ इसको बाहर करके, ठीक है। तो दोस्तों मैंने फाइनली फ़ैन को खोल लिया है, ठीक है। और यही फ़ैन हमारा आवाज़ कर रहा था, जो कि आप देखेंगे कुछ इस तरीके से, ठीक है। ये पर ये आवाज़ क्यों कर रहा था, आखिर वजह क्या है इसकी असली, तो मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने का प्रयास किया हूँ, ठीक है। जैसे आप इधर साइड में देखेंगे, इसको कुछ इस तरीके से पलटा लेता हूँ, ठीक है। पलटाने के बाद मैं इसे कुछ ऐसे रख देता हूँ, और चलाने का प्रयास करूँगा एक बार, चलता है कि नहीं, ठीक है। ये चल रहा है, और ये चल के आके ये तोड़ डाला है दोस्तों, ठीक है। ये देख पा रहे होंगे ये इस तरीके से, और वो बताना चाहूँगा कि आखिर फंस क्या चीज़ रहा था, ठीक है। तो जिसके कारण से आवाज़ आ रहा था, तो दोस्तों जैसा कि देख पा रहे होंगे आप लोग, ये यहाँ पे फंस रहा था, ठीक है। यहाँ पे फंस रहा था, ऐसे फंस रहा था ये। तो ये किस लिए फंस रहा था, अब इसमें ये लग के आया है। अब किस लिए लग के आया है दोस्त, किस लिए लगा रहता है? हाँ, ये तुम्हारा बैलेंसिंग के लिए रहता है, इसको बैलेंस करने के लिए लगाया गया है। फैन का? हाँ फैन का। अच्छा दोस्तों, तो जैसे हमारा पहिए का बैलेंसिंग होता है ना टायर का, ठीक उसी तरह इसका बैलेंसिंग के लिए लगाया गया था, लेकिन ये सही से बैठा नहीं था। ये अपनी जगह से खिसक गया, इसलिए वो फंस रहा है। ये अपने जगह से खिसक गया, और उसके कारण से फंस रहा है, जिससे कि आप देख पा रहे होंगे कुछ इस तरीके से लड़ रहा था यहाँ पे, ठीक है। तो अभी मैं उसको सही कर दूंगा, और हमारा प्रॉब्लम मेरे हिसाब से सही हो जाना चाहिए दोस्तों, आवाज़ नहीं करना चाहिए, ठीक है। वो मेरे को इतना सब कुछ सिखाया है, बता डाला है ना। वहाँ एडवाइजर रहा मैं। अच्छा, सीधे बोले बैठ के क्या करो, जाओ गाड़ी काम करो, देखो तुम्हें। हाँ, मुझे खुद नहीं पता था इसके बैलेंसिंग लग के लिए लगा रहता है। हर चीज़ सिखाया मेरे को, हर चीज़ सिखाया का गरियाता रहे, तो जा सीखते रहे, देखता रहा। तो दोस्तों ये हमारा कुछ इस तरीके से कंप्लीट हो चुका है। मैं भी इसको घुमा घुमा के दिखा रहा हूँ आपको, ठीक है। तो ये अभी आवाज़ नहीं कर रहा है दोस्तों। ये बैलेंसिंग बेट लगा रहता है, जो कि कुछ अपने जगह से निकल गया था, जिसके कारण से आवाज़ कर रहा था। तो अब अपन इसको सही करके दोबारा से लगा के फिट करके फाइनली चला के एक बार लास्ट देखते हैं, ठीक है। और हमारे सर का बहुत बहुत धन्यवाद, इन्होंने हमें बताया कि यहाँ पे जो ये लगा रहता है, ये बैलेंसिंग बेट लगा रहता है, नहीं तो मैं अभी निकाल के फेंक देने वाला रहा।